बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मौसम की ताज़ा तरीन रिपोर्ट से आपको आगाह करते हैं मौसम की बड़ी अपडेट। महकमे मौसमियात के मुताबिक एक बार फिर बारिशों की पेशन गोई कर दी। 19 मई खैबर पख्तूनख्वा, बलाई वसी पंजाब, बलाई सिंध, गिलगित बिल्तिस्तान, कश्मीर और इस्लामाबाद में आंधी झक्खड़ के अलावा गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। इस दौरान बाद मकामात पर जलबारी की तवक्को की जा सकती है। दीगर इलाकों में मौसम गर्म और खुश्क रहेगा। सिंध की बात करें तो सूबे के बेच अजला में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा, ताहम सखर, लाड़काना, कराची, दादो और इस गिरवा में गर्द आलूद हवाएं, आंधी का चमक के साथ बारिश का इम्कान है। कहीं पर मौसम हल्का सा रह सकता है, कहीं पर बूंदाबांदी भी हो सकती है। इसके अलावा खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो चित्राल, दीर सवात, एबटाबाद, मरसेरा, पेशावर, चरसद्दा, कोहाड़, वजीरिस्तान, डेर इसमाइल खान, बन्नो, महमद करम और कोहिस्तान में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। कहीं पर हल्की बारिश का इम्कान है। इस दौरान बाद मकामात पर जलबारी की तवक्को की जा सकती है। बलूचिस्तान की बात करें तो सूबे के बेहतर इलाके में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा, ताहम यूब, ज़ेरात, बरखान, क्वेटा, खिज़ार और गिंदवा में आंधी गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। कहीं पर मौसम खुश्क और खुशगवार है, दिन को हवाएं चल सकती हैं। इसके अलावा पंजाब की बात करें तो उससे पहले जो दोस्त चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर दे, वीडियो को भी से लाइक कर दे, बहुत शुक्रिया। सूबे के बेहतर अजला में मोतला, जजवी, अबर आलूद रहेगा, ताहम बरी गलियात, खिते पटवार, सियालकोट, गुजरात, गुजरांवाला, फैसलाबाद, लाहौर, लिया, बखर, मुल्तान, खानेवाल, मंडी बहाउद्दीन, टोबा टैंक सिंह, सरगोदा, सहीवाल, डीजी खान में आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। कहीं पर हल्की बारिश तो कहीं पर दिन को मौसम खुशगवार और अच्छा रह सकता है। इस दौरान बाद मकामात पर जलबारी की मतवक्की की जा सकती है। इसके अलावा इंशाल्लाह 22 मई को 28 मई तक एक बहुत बड़ा बारिशों का सिलसिला, जिसमें परी मानसून बारिशों की दाखिली होगी, जिसकी अपडेट आपको वक्त पर दी जाएगी। अपने इलाके का मौसम जानने के लिए नीचे कमेंट्स करें। बहुत शुक्रिया।